Hi guys, welcome back to the channel. My name is Tanisha. If you're new here, I make fashion and lifestyle related videos. And if you're already a part of this channel, hi, I hope you're doing good. Today we are going to be doing an Ajio haul, which will include all types of modest maxi dresses. इससे पहले मैंने Myntra की modest maxi dresses वाली video डाली है, and you guys loved it a lot. So I thought, why not do it again, but with a different brand. So we have Ajio this time, and I hope you like आज की collection as well. Video start करने से पहले, I just wanted to let you guys know कि products सारे linked हैं description box में. So without any further ado, let's dive right into the video. Let me grab my diary, जिसमें मैंने सब कुछ लिखा हुआ है, because I don't remember stuff. I have everything written down for you guys. So as usual, the first dress for today's haul is the one that I'm wearing right now. A very pretty shade of neon green. I absolutely love the shade. And this dress is long, like pretty long. मतलब आपको तैयार होने के लिए भी इसको उठा उठा के हर जगह घूमना पड़ेगा, because it's that long. This is a very nice flared dress. काफ़ी अच्छा flare है इसका. I just wish इसका material जो है वो कुछ और होता, तो मतलब it would have looked a bit more like flary. अभी because of the material ये थोड़ी ऐसे कट्ठी look में आती है, तो I wish कि थोड़ा सा कुछ rough and tough material होता तो थोड़ा सा ज़्यादा इसमें volume रहता like flare में, which would have been nice. इसका material is rayon and it has puffed sleeves, यहाँ elastic मिल जाएगा आपको जिससे puffed look आती है. And yeah, that's about it. I like the overall look of the dress, but I really wish कि इसका material कुछ और होता. तो material की वजह से it is a no-no for me, but you guys can see, अगर आपको पसंद आ जाए इसका फ्लेयर वगैरह, so you can get it for yourself. I ordered this in size small. इसका MRP is 499, which is like over the top. बहुत ही ज़्यादा expensive है. I wouldn't have ever gone for this dress. मतलब अगर ये 5000 की मिल रही होती, never. But I got this for 1001 rupees, which I think ठीक है, थोड़ा ओवरप्राइज्ड ही है डिपेंडिंग अपॉन द मटेरियल एंड एवरीथिंग, बट द फ्लेयर, द लुक उसके लिए सही है. इफ यू लाइक द मटेरियल, अगर आपको सही लगे तो यू कैन गेट इट. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट ड्रेस, व्हिच इज दिस. दिस इज अ वेरी प्रिटी लुकिंग ड्रेस. मैंने अभी तक खोली नहीं है. जब मैंने ड्रेस डाली है, इसके अलावा मैंने अभी तक कोई भी नहीं खोली है, बिकॉज आई जनरली वॉन्ट माई वीडियोज टू बी लाइक ऑनेस्ट रिव्यू या फर्स्ट इम्प्रेशन वाली वीडियो. सो मैं खोलती नहीं हूँ पार्सल, और वैसे भी आजकल इतने पार्सल आते रहते हैं कि मेरी ना वो एक्साइटमेंट खत्म हो चुकी है पार्सल्स खोलने वाली. अनटिल और अनलेस कोई ऐसा पार्सल नहीं आता जो मुझे ऐसे होता है कि आई हैव बीन वेटिंग फॉर इट फॉर सो लॉन्ग, जब तक वो नहीं होता तब तक आई डोंट गेट एक्साइटेड आजकल. वाओ, आई एम एक्चुअली रियली इम्प्रेस्ड इसकी फर्स्ट लुक से ही. दिस इज हाउ द ड्रेस लुक्स. इट हैज़ अ वेरी प्रिटी रफल्ड नेक की डिटेलिंग, and love the buttons ki look on this overall dress. And iske sath ek belt bhi mil jati hai aapko, which is nice, matlab to tie waist ke aas pass. This is also pretty long and this can be worn formally as well. And iska material is so nice. I really like the material. The quality is absolutely amazing. Iska polka dot ka print plus the buttons and everything look थोड़ा सा ऐसे विंटेज टाइप्स, पुराने ज़माने वाले टाइप्स फील दे रही है, विच आई लाइक. एंड इसकी क्वार्टर स्लीव्स है ऐसे कफ डिटेल के साथ, बट विदाउट अ बटन. एंड हाँ, पूरी काफ़ी लंबी लग रही है मुझे ये वाली ड्रेस भी. इसका मटेरियल इज क्रेप, बट वेरी गुड क्वालिटी क्रेप. आई वुड से क्रेप के भी डिफरेंट लाइक क्वालिटी आती है. मुझे यूजुअली क्रेप नहीं पसंद आता, बट दिस इज अ रियली नाइस क्वालिटी क्रेप. एंड दिस मटेरियल डज नॉट लुक शियर, मतलब इट इज नॉट सी थ्रू, सो दैट इज अ गुड थिंग. आई डोंट लाइक माई ड्रेसेज लाइक सुपर श्योर. आई रियली लाइक दिस ड्रेस. दिस इज वेरी प्रिटी. क्वालिटी इज 10/10. लव द फैब्रिक, लव द प्रिंट, द बटन्स, एवरीथिंग अबाउट दिस ड्रेस. I really did not expect it to be this good. I got this in size small. Iska MRP is 2999, which I think was expensive iske liye bhi, like 1500-2000 tak bhi hoti to it would have been okay. But I got it for 842 rupees, which is really amazing. Matlab superb, I would say, price for this quality dress. Mil jaye agar na itne pe to le lo. The next dress is, मैंने ब्राउन मंगाई थी यार. दिस इज
orange and blue. But it was a brown dress. हो सकता है images में brown लग रही हो. Let's open this up. So this is what the dress looks like. जो मैंने अभी dress डाली है उसकी जैसी ही है. ये elasticated आपको इस पर upper मिल जाता है and truffled sleeves which are pretty cute and iska square neck hai. This dress is also quite long. I like it honestly, but jo maine images mein dekha tha, this was supposed to be brown and black and mujhe color ki wajah se bahut zyada achhi lag rahi thi ye. Matlab theek hai, buri bhi nahi hai, par I was expecting something else. So let's see ye kaisi nikalti hai. The fabric is crepe. Let me show it to you acche se zoom karke. So this is the fabric. Crepe fabric hai iska. Fabric acha hai, rough and tough. Sturdy fabric hai, so I like that about this. I don't know for what reason. Mujhe na ye wali cheez wali dresses na aur ye square neck. I think ye bahut zyada ho raha hai ab. I don't like them as much kyunki maine bahut dresses aise wali try kar li hain and I'm just very bored is style se. So yeah. मतलब दैट इज जस्ट माई ओपिनियन. इफ यू गाइज स्टिल लाइक ये वाला नेक डिटेलिंग एंड एवरी थिंग तो आप ये ले सकते हो. आई गॉट दिस ड्रेस फॉर आई गॉट दिस ड्रेस इन एक्स्ट्रा स्मॉल साइज क्योंकि इस पर मैंशन था इसके डिस्क्रिप्शन में दैट लाइक यू शुड गो साइज डाउन अपने ओरिजिनल साइज से. सो आई गॉट एन एक्सेस एंड इट्स एम आर पी इज 1349 विच इज ओके फॉर दिस ड्रेस बट आई गॉट इट इन 434 रुपीज ओनली. प्राइस देख के तो मुझे ये अच्छी लगने लगी है मतलब प्राइस के हिसाब से. ओके व्हाट इज नेक्स्ट. इट इज अ फ्लोरल प्रिंट ड्रेस बाय वानी क्रिएशन. ओह दिस इज अ ड्रेस दैट आई लव्ड इन द इमेजेस. दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक. दिस इज द प्रिंट. उतना अच्छा नहीं लग रहा है वैसे मुझे अभी जितना ही इमेजेस में लगा था बट लेट्स ओपन इट. सो दिस इज द ड्रेस. दिस इज ऑल्सो सुपर सुपर लॉन्ग. उतनी लॉन्ग नहीं है वैसे जितनी बाकी ड्रेसेस हैं बट दिस इज लाइक कंसिडरेबली लॉन्ग नॉर्मल ड्रेसेस से एवरेज ड्रेसेस से. सो इट हैज गॉट अ वी नेक विद ये बैन वाली गले की डिटेलिंग एंड इलास्टिकेटेड रफल्ड स्लीव्स एंड इट हैज ऑन द वेस्ट दिस प्लीटेड डिटेल एंड ऑल्सो अ टाई अप टू एडजस्ट योर वेस्ट अकॉर्डिंगली विच आई थिंक इज नाइस बट आई एम नॉट रियली अ फैन ऑफ द फैब्रिक. So it is rayon but a very halka sa fabric. I am not sure how to describe this and thoda sa sheer bhi itna rough and tough nahi lag raha. I'm not sure I like the fabric. To mujhe ye print ki wajah se bahut zyada pasand aa gayi thi and I was like I have to get this one but this did disappoint me a bit. I was really excited for this and iske jaisi pata maine alag print mein ek aur manga liye just because I loved the look of the dresses and the prints but the fabric is not that impressive to be honest. I got this in size small. Iska MRP is 4000 which is insanely expensive and not at all worth it but mujhe ye 842 rupees mein mili hai jo ki theek hai price ke accordingly sahi hai. Jo next dress main aapko bol rahi hu maine isi same brand ki same dress mangayi hai but in a different print. Let me show it to you. This is the dress and इसका प्रिंट आई नो कैमरा पे थोड़ा सा ऐसा शैबी लग रहा होगा बट इट इजंट. इट इज रियली अ वेरी नाइस ब्राइट कलरफुल सा फ्लोरल प्रिंट. द सेम स्लीव्स इट हैज गॉट सेम नेक सेम डिटेलिंग ऑल ओवर. सारा कुछ इसका सेम है जस्ट द प्रिंट इज डिफरेंट एंड प्राइस भी सेम है. साइज भी मैंने सेम मंगाया. एवरीथिंग इज सेम बट इसका आई एम नॉट श्योर क्यों मुझे फैब्रिक थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है. एंड यू नो वॉट आई गेट दीज कॉमेंट्स एज वेल कि आपने ये वाला आइटम आपने मतलब इसका रिव्यू अच्छा दिया है बट वेन आई ऑर्डर इट इट वॉज सो बैड कि मैंने साथ के साथ रिटर्न कर दिया एंड ऑल ऑफ दीज कमेंट्स कि प्लीज डोंट मिसलीड योर ऑडियंस एंड स्टफ लाइक दैट. सी वेन आई रिव्यू समथिंग मेरे जो ऑनेस्ट ओपिनियन होता है मैं वही देती हूँ. कभी कभी मुझे पूरे अपने कलेक्शन में मुझे सारी आइटम्स बहुत ज़्यादा पसंद आ जाती हैं. कभी कभी मुझे कोई अच्छी लगती है कोई नहीं अच्छी लगती. कभी कभी मुझे मोस्टली आइटम्स जो है वो डिसअपॉइंटिंग लगती है समटाइम्स इन केसेज ऑफ मीशो हॉल्स. ठीक है नो ब्रांड इज पेइंग मी टू गिव अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव रिव्यू ऑफ एनी ऑफ द प्रोडक्ट्स. इन फैक्ट आई डोंट हैव अ लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस टू फॉलो या अ स्क्रिप्ट टू फॉलो. Whatever I am talking about, whatever I am saying in the videos is what I actually feel
एंड ये सारे मेरे ऑनेस्ट ओपिनियंस हैं। नाउ अभी मैंने सेम ब्रांड की सेम ड्रेसेस मंगाई है जस्ट इन डिफरेंट प्रिंट्स एंड आई ऑल्सो फील कि इसकी क्वालिटी में, दोनों के फैब्रिक की क्वालिटी में फर्क है। सो दैट ऑल डिपेंड्स अपॉन द मैन्युफैक्चरिंग कि आपका कौन सा बैच में कौन सा प्रोडक्ट आया है, मेरे को कौन से बैच से डिलीवर हुआ है, आपने कल को खरीदा तो आपको कौन से बैच से आया है। सो नाउ आई कैन ओनली कंट्रोल द इन्फॉर्मेशन दैट आई प्रोवाइड टू यू विच इज माई ओपिनियंस, माई रिव्यू ऑफ द ड्रेसेज एंड वो है अकॉर्डिंग टू वॉट आई हैव इन माई हैंड्स। ठीक है, अगर मुझे बुरा क्वालिटी का आएगा तो मैं क्यों बोलूंगी कि भाई मुझे अच्छा क्वालिटी का आया, जब मुझे अच्छा आया ही नहीं। Nobody is going to pay me for that, right? या मुझे फर्क भी नहीं पड़ रहा है कि कल को a brand blacklists me or whatever, because it is what it is. If I don't like a product, I don't like a product. And I never ever endorse or promote any like stupid stuff जो मुझे पसंद भी नहीं है, but just for the money I'm doing it. I never do that, and I don't think I need to prove it to anyone. But दिस मतलब थोड़ी सोचने वाली बात है, थोड़ा दिमाग लगाने वाली बात है कि सारी चीज़ें अब एक जैसी भी नहीं बनती हैं। आप कभी भी कोई फूड आइटम लेते हो, कोई क्लोदिंग लेते हो, कुछ भी होता है, हर चीज़ में हर बैच में फ़र्क दिखता है बहुत बारी। ठीक है, सो दिस इज़ दैट आई कैन नॉट कंट्रोल द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ एनी ऑफ द प्रोडक्ट्स दैट आई रिव्यू हियर। मेरा बस काम है आपको रिव्यू देना प्रोडक्ट का एंड प्रोवाइड यू द लिंक। कल को आप लेते हो, आपको पसंद आ रहा है नहीं आ रहा, मेरे हिसाब से जो क्वालिटी अच्छी है हो सकता है आपके हिसाब से वो क्वालिटी बुरी हो, या मेरे हिसाब से जो बुरी है आपके हिसाब से अच्छी हो। सो ये बहुत सब्जेक्टिव सा मतलब टॉपिक है एंड आई थिंक वी नीड टू यूज आवर ब्रेन्स अ बिट कि डिफरेंसेस कैन बी देयर इन ओपिनियंस एंड ऑल्सो इन द मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस एंड द बैचेस। सो या जस्ट वांटेड टू क्लियर दैट कि मेरे को भी सेम ब्रांड से दो अलग प्रोडक्ट्स आए हैं, दोनों के फैब्रिक क्वालिटी में फर्क है। ठीक है, तो दैट हैपन्स एंड दैट्स ओके आई गेस, बिकॉज यू कॉन्ट कंट्रोल एवरीथिंग। अ ब्रांड कैन ऑल्सो नॉट कंट्रोल ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ देयर प्रोडक्शन। कि ठीक है, कभी कभी ऊपर नीचे 19-20 का फर्क आ जाता है, मतलब आई एम नॉट सपोर्टिंग एनी ब्रांड और समथिंग, बट दैट्स द ओनली लॉजिकल थिंग आई थिंक टू यू नो मेक आउट ऑफ इट। सो या तो इसका फैब्रिक में मुझे फर्क लग रहा है एंड ये थोड़ा पिछले वाले से बेटर है, बट उतना भी अच्छा नहीं है, मतलब प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक है। एमआरपी पे तो मैं कभी भी नहीं लूंगी इन दोनों में से कोई भी ड्रेस, बिकॉज दैट इज ह्यूजली ओवरप्राइज्ड, बट ठीक है, ये वाला इस प्राइस के अकॉर्डिंग इट इज फाइन। ये वाली ड्रेस भी मैंने स्मॉल साइज में मंगाई है 842 रुपीज की एंड इसका एमआरपी इज 3999। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट ड्रेस दैट वी हैव, दिस इज आवर नेक्स्ट ड्रेस, द क्वालिटी फील्स रियली गुड, Not sure about the white part though. ऊपर वाले की क्वालिटी तो बहुत अच्छी लग रही है। Okay, so this is who is sending me messages, yo. So this is pretty long. This is a color block dress. Quality feels really nice and soft. Please ignore this. ये messages जो भी मेरे को भेज रहा है, मेरा MacBook साथ में पड़ा है तो उस पर बच रही है। तो really nice, good quality, very soft, very like I said butter finish wali, buttery soft fabric. I am not sure if we are supposed to describe a fabric like that, but yeah, it is really soft and it has got a V neck and sleeves iski वैसे तो sort of without sleeves hai, but it has a ruffled detailing that covers up a bit of your arms and अगेन tiered ड्रेस है, वेरी वेरी लॉन्ग। दिस इज मोर ऑफ अ गाउन टाइप एंड इसका भी फैब्रिक रेयन है, बट दिस इज लाइक कम्प्लीटली डिफरेंट रेयन। जो मैंने आपको पहली दो ड्रेसेस दिखाई हैं जिसका मुझे मटेरियल अच्छा नहीं लगा, वो भी रेयन है, बट दिस इज डिफरेंट, दिस इज लाइक अ वेरी वेरी सॉफ्ट रेयन क्वालिटी, वेरी नाइस, आई रियली लाइक दिस वन एंड अच्छा लग रहा है। इसका वाइट इसका मुझे थोड़ा सा सी थ्रू लग रहा है, बट मुझे लगता है डाल के उतना नहीं लगेगा, सो लेट्स सी कैसा ये, बट आई रियली लाइक द क्वालिटी एंड द लुक ऑफ द ड्रेस। आई ऑर्डर इन साइज स्मॉल फॉर 872 रुपीज, बट इसकी MRP इज 2999। सारी ड्रेसेस मुझे लगता है वो जो ब्राउन वाली है, मतलब ब्राउन जो नहीं आई है मुझे, जो ऑरेंज और ब्लूइश है 1300 वाली, उसको छोड़ के मेरे ख्याल से किसी भी ड्रेस का MRP इज नॉट वर्थ इट, नॉट अकॉर्डिंग टू द क्वालिटी एंड एवरीथिंग। तो सेल पर मिलती है तो ये आप आइटम्स ले लो, अदरवाइज
not worth it. I think that's only the marketing strategy of brands ki overprice laga do, fir us pe off dikha do, to you think ki mujhe 4000 ki dress mujhe 800 rupaye mein milti. So that's just not very practical and just marketing strategies. So ऑफ पर मिलेगी तो ही ले लेना ये. सो दैट वॉज इट फॉर द वीडियो गाइज. आई होप यू लाइक्ड इट एंड इफ यू डिड हिट द लाइक बटन, शेयर कर देना वीडियो और कॉमेंट कर देना आपको कौन से हॉल्स आगे देखने हैं. आप लोग अप्रिशिएट तो करते हो मेरी वीडियोज में, मुझे और आइडियाज भी दिया करो कि आपको कैसा कॉन्टेंट देखना है, बिकॉज इट इज अ डिफिकल्ट थिंग टू ब्रेन स्टॉर्म आइडियाज फॉर वीडियोज. तो प्लीज हेल्प मी आउट देयर एंड कॉमेंट डाउन बिलो आपको कौन सी वीडियो देखनी है. एंड या हिट द नोटिफिकेशन बेल सो यू गेट नोटिफाइड एवरी टाइम आई पोस्ट अ वीडियो एंड आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियोज. बाय बाय.